बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफा। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से मज़ीद तेज़ ठंडी हवाएं, बारिशें, बर्फबारी का इम्कान। कहाँ पर इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कम शिद्दत का मगरबी नया सिलसिला इस वक्त भी बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद है, जिसकी ज़ेर असरात की वजह से इस वक्त दीर, चित्राल, सुवात, कालाम, मंदियान, पटग्राम, चारबाग, दुरूश, बाबू सरटाप, जबकि मुजफ्फराबाद, बाग, मीरपुर, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में कहीं हल्के तो कहीं पर गहरे बादलों का राज है। चंद मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का सिलसिला जारी है। आने वाले चंद घंटों के दौरान बारिश की फैलाव में मज़ीद शिद्दत आएगी और मुख्तलिफ शहरों में बारिश का इम्कान है। आज रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान मगरबी नए सिस्टम से दीर, चित्राल, सुवात, कालाम, मंदियान, पटग्राम, चारबाग, दुरूश, बाबू सरटाप, जबकि मुजफ्फराबाद, बाग, मीरपुर, गिलगित, अस्तोर, इसकरदू, हज़ारा हुंजा, नारौन, कागौन, चिल्लास में तेज़ ठंडी हवाओं के साथ हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान है। नोट फरमा लें, आने वाले दिनों में उम्मीद है कि बारिशों की शिद्दत में मज़ीद इजाफा देखने को मिलेगी। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।